सो गाइज आज हम जानेंगे बजरी तोतों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, बजरी तोतों की जनरल इन्फॉर्मेशन मतलब कि जो एक्सपर्ट हैं उनके लिए वीडियो नहीं है, वो यहीं से वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, पर जो इनके बारे में जनरल इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं वो इस वीडियो में रुकें। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारा ऑस्ट्रेलिया का पैरोट। बहुत ज़बरदस्त करता है ये ब्रीडिंग, अंडे बच्चे बहुत ज़बरदस्त करता है। 18 दिन के अंदर ये अपने अंडे में से बच्चा निकाल देता है और उसके बाद 35 से 40 दिन के अंदर उस अंडे में से जो बच्चा निकलता है उसको बड़ा करके ये अपने बराबर का कर लेता है। मतलब ब्रीडिंग इतनी फास्ट होती है दोस्तों, आपको देख कर आ जाएगा मज़ा। अगर अभी तक आपने इस बर्ड को नहीं पाला है तो ज़रूर से पाल। क्या कैसे पालते हैं मेरे चैनल पर आपको जानकारी